ये है कुछ इंक्रेडिबल ट्रक इनोवेशन जो आपको पता होना चाहिए। इतना टाइम वेस्ट करे, चले जल्दी से देखते हैं। स्मार्ट टायर्स, टायर ब्लॉक का टेंशन खत्म। नया स्मार्ट टायर सिस्टम टेम्परेचर और प्रेशर को कंटिन्यूअसली मॉनिटर करता है। गलत होने से पहले ही अलर्ट मिल जाता है। और तो और ये सेल्फ इंफ्लेटिंग भी होता है। सेकेंड इनोवेशन है ड्राइवरलेस टेक और ये है ऑटोनोमस ड्राइवरलेस ट्रक। लंबे सफर पर ये ट्रक चल सकते हैं। इंसानी गलतियों को कम करते हुए ये रोड्स को सेफर बनाते हैं। माइंड ब्लोइंग इसी तरह की यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमें फॉलो करना ना भूले, हमें सब्सक्राइब करना ना भूले।